बच्चों की प्यारी गौरैया चिड़िया, यह सबके घर में प्यार से रहती है। जो दाना पानी देता है उसके घर तो मस्ती से रहती है। कूलर के पीछे चुनमुन का घोंसला है। उसके 3 बच्चे हैं। यह अभी उड़ना नहीं जानते। चुनमुन के बच्चों ने उड़ना सिखाने के लिए तंग कर दिया। चुनमुन कहती, अभी थोड़ी और बड़ी हो जाओ तब सिखाएंगे। बच्चे दिन भर ची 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 करके चुनमुन को परेशान करते। एक दिन चुनमुन ने बच्चों को उड़ना सिखाने के लिए कहा। अपने दोनों हाथों से उठाकर आसमान में ले गई। उन्हें छोड़ दिया। वह धीरे धीरे उड़ रही थी। जब बच्चे गिरने लगते चुनमुन उन्हें अपने पीठ पर बैठा लेती, फिर उड़ने के लिए कहती। ऐसा करते करते चुनमुन के बच्चे आसमान में उड़ने लगे थे। चुनमुन ने सभी को घर चलने के लिए कहा। सब माँ के पीछे पीछे घर लौट आए। मॉरल: अभ्यास किसी भी कार्य की सफलता की पहली सीढ़ी होती है।